हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द चैनल जेनी ट्यूटोरियल। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ड्रग्स फॉर कफ फार्माकोलॉजी के अंदर जो ड्रग्स कौन कौन सी यूज़ हो रही है कफ के अंदर, उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके अंदर हम कुछ पॉइंट डिस्कस करेंगे। व्हाट इज़ कफ, क्या डेफिनेशन है कफ की, एंड क्लासिफिकेशन ऑफ ड्रग्स फॉर कफ, कफ के अंदर कौन कौन सी ड्रग्स यूज़ हो रही हैं उनका क्लासिफिकेशन, एंड उसकी इंडिविजुअल कैटेगरी के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। और उनके साइड इफ़ेक्ट्स क्या क्या हैं ये पॉइंट भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। नाउ व्हाट इज़ कफ, कफ का मीनिंग क्या है, उसकी डेफिनेशन क्या है। कफ इज़ अ प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स, इट्स पर्पस बीइंग रिमूव फॉरेन पार्टिकल फ्रॉम एयर पासेस। तो कफ का जो बेसिक डेफिनेशन है, उसका मीनिंग है कफ एक तरह से प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है। इट्स पर्पस बीइंग रिमूव फॉरेन पार्टिकल फ्रॉम एयर पासेज, जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर जो भी एयरवेज हैं उसके अंदर अगर कोई फॉरेन पार्टिकल या फॉरेन मटेरियल अगर उनके अंदर आ जाता है तो उसको कफ जो है रिमूव करता है, वहाँ से उसको बाहर निकालता है। तो कफ एक तरह से प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है। इट अकर्स ड्यू टू स्टिमुलेशन ऑफ रिसेप्टर। These receptors are mechanoreceptor, chemoreceptor in throat and stretch receptor in the lungs. Now जो कफ है वो कैसे प्रोड्यूस होगा, कैसे सीक्रेट होगा? दिस इज ड्यू टू स्टिमुलेशन ऑफ रिसेप्टर। अगर रिसेप्टर स्टिमुलेट होता है तो वो फर्दर जो है कफ को रिलीज करेगा। अब कौन कौन से रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं? नाउ दीज रिसेप्टर आर मैकेनोरिसेप्टर, केमोरिसेप्टर एंड स्ट्रेच रिसेप्टर। तीन तरह के रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं। मैकेनो रिसेप्टर एंड केमो रिसेप्टर थ्रोट के अंदर प्रेजेंट होते हैं एंड स्ट्रेच रिसेप्टर लंग्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। कफ इज द टू टाइप। देखिए कफ जो है वो दो तरह का होता है। फर्स्ट वन इज प्रोडक्टिव कफ एंड सेकंड इज नॉन प्रोडक्टिव कफ। जो प्रोडक्टिव कफ है वो एक तरह से यूजफुल कफ है एंड नॉन प्रोडक्टिव कफ जो है वो यूजलेस कफ है, इसका कोई यूज नहीं है। नाउ क्लासिफिकेशन ऑफ ड्रग्स फॉर कफ, कफ के अंदर कौन कौन सी ड्रग्स यूज हो रही है उनका क्या क्लासिफिकेशन है। कफ में ट्रीटेड एज अ सिम्टम, नॉन स्पेसिफिक थेरेपी। तो कफ की जो ट्रीटमेंट होता है वो नॉन स्पेसिफिक थेरेपी होती है इसके लिए। और जो ड्रग्स यूज हो रही है कफ के अंदर उनको मेनली 4 पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है, क्लासिफाइड कर रखा है। फर्स्ट है फेरेंजियल डिम्यूल्सेंट, सेकेंड एक्सपेक्टोरेंट, नेक्स्ट है एंटीटसिव, कफ सेंटर सप्रेसेंट। जो एंटीटसिव ड्रग्स होती है वो कफ सेंटर को सप्रेस करती हैं। एंड नेक्स्ट इज एडजुवेंट एंटीटसिव। एंड एडजुवेंट एंटीटसिव का मतलब जो मेन ड्रग अपन दे रहे हैं उसके साथ कोई दूसरी ड्रग अगर अपन देते हैं तो उसकी इफिकेसी बढ़ जाती है या फिर उसके इफ़ेक्ट बढ़ जाते हैं, इफ़ेक्ट अच्छे आते हैं। तो एडजुवेंट एंटीटसिव जो है वो मेन ड्रग के इफ़ेक्ट को बढ़ा देता है। नाउ क्लासिफिकेशन के अंदर अपन देखते हैं फर्स्ट जो क्लास है फेरेंजियल डिम्यूल्सेंट। इसके अंदर जो ड्रग्स आती हैं लॉजेंजेस, कफ ड्रॉप्स, लिंक्टस कंटेनिंग सिरप, ग्लिसरीन एंड लिकोराइज्ड। ये ड्रग जो है फेरेंजियल डिम्यूल्सेंट के अंदर आती हैं। डिम्यूल्सेंट का मतलब ये जो थ्रोट के अंदर उसको स्मूथनेस प्रोवाइड कराएगी, जो थ्रोट के अंदर सरफेस जो होगा उसको ये स्मूथ करेगी। देन सेकंड है एक्सपेक्टोरेंट। एक्सपेक्टोरेंट का मतलब रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर अगर कोई फॉरेन पार्टिकल्स हैं तो कफ के साथ उसको एक्सपेल आउट करना, उसको बाहर निकालना। तो एक्सपेक्टोरेंट दो तरह के हैं, इसके अंदर दो कैटेगरी है, ब्रोंकियल सिक्रेशन एनहांसर एंड म्यूकोलाइटिक्स। सो फर्स्ट है ब्रोंकियल सिक्रेशन एनहांसर। इसके अंदर जो ड्रग्स हैं सोडियम और पोटेशियम सिट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, गुआफेनेसिन, बल्सम ऑफ टोलू वशाका एंड अमोनियम क्लोराइड। ये ड्रग्स ब्रोंकियल सिक्रेशन को एनहांस करती हैं। जो ब्रोंकियल है उसके अंदर जो सिक्रेशन है उसको ये एनहांस करेगी। नाउ म्यूकोलाइटिक्स यानी जो म्यूकस है उसको ये ब्रेक डाउन करेंगे। ब्रोमहेक्सिन, एम्ब्रोक्सिल, एसिटाइलसिस्टीन एंड कार्बोसिस्टीन, ये ड्रग्स म्यूकोलाइटिक्स हैं। थर्ड कैटेगरी है, थर्ड क्लास है इसकी क्लासिफिकेशन की एंटीटसिव्स।
ये ड्रग्स क्या करती है, कफ सेंटर को सप्रेस करती है। दीज आर कफ सेंटर सप्रेसेंट। इसके अंदर है, फर्स्ट है ओपोइड एंड सेकेंड है नॉन ओपोइड। ये दोनों सेंट्रल नर्वस सिस्टम को जो है सप्रेस करती है, डिप्रेस करती है। ओपोइड के अंदर जो ड्रग्स आती हैं, कोडीन, इथाइल मॉर्फिन एंड फोल्कोडिन। नाउ नॉन ओपोइड्स के अंदर आती हैं नोस्केपिन, डेक्स्ट्रोमिथोर्फान एंड क्लोफेडाइएनोल। नाउ सी है एंटी हिस्टामिनिक्स, जो कि हिस्टामिन की रिलीज को ब्लॉक करती है। इसके अंदर जो ड्रग्स है क्लोरफेनिरामिन, डाइफेनहाइड्रामाइन, प्रोमिथाजिन। डी है पेरिफेरली एक्टिंग जो ड्रग्स हैं प्रेनॉक्सडायाजीन। फोर्थ क्लासिफिकेशन है इसका एडजुवेंट एंटीटसिव। इसके अंदर जो ड्रग्स अपन यूज करते हैं ब्रोंकोडाइलेटर, वो है सेल्ब्यूटामोल एंड टेरब्यूटालिन। नाउ फार्माकोलॉजी ऑफ इंडिविजुअल कैटेगरी, अगर अपन एक एक कैटेगरी के बारे में अलग से डिस्कस करें तो इसके अंदर जो फर्स्ट है डिम्यूलसेंट्स एंड एक्सपेक्टोरेंट। तो डिम्यूलसेंट क्या है और एक्सपेक्टोरेंट क्या है, इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। सो फर्स्ट है डिम्यूलसेंट। So first is pharyngeal demulcent soothe, smooth the throat and reduce afferent impulses from the inflamed pharyngeal mucosa, thus provide symptomatic relief in dry cough arising from throat। तो जो pharyngeal demulcent होते हैं उन ये क्या करते हैं, थ्रोट के अंदर स्मूथनेस प्रोवाइड कराते हैं। इससे क्या होगा कि जो इन्फ्लेम्ड एरिया है, रिड्यूस अफेरेंट इम्पल्सेस, ये जो अफेरेंट इम्पल्सेस होगी उसको ये रिड्यूस कर देते हैं फ्रॉम द इन्फ्लेम्ड फेरेंजियल म्यूकोसा, दस प्रोवाइड सिम्टोमेटिक रिलीव इन ड्राई कफ। देखिए जो डिम्यूलसेंट होते हैं ये क्या करते हैं, ड्राई कफ से रिलीव प्रोवाइड कराते हैं, यानी इनका यूज जो है ड्राई कफ के अंदर ही होता है। नाउ एक्सपेक्टोरेंट्स, ये एक तरह के म्यूकोकाइनेटिक्स होते हैं। दीज आर द ड्रग्स विच इंक्रीज ब्रोंकियल सिक्रेशन बाय सॉल्ट एक्शन। देखिए जो एक्सपेक्टोरेंट होते हैं ये क्या करते हैं, इंक्रीज ब्रोंकियल सिक्रेशन, ये ब्रोंकियल सिक्रेशन को इंक्रीज करते हैं और जो अंदर कोई भी फॉरेन पार्टिकल्स है, कफ है, उसको एक्सपेल आउट करेंगे। और यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात है, इनका एक्शन किस तरह से है या किस एक्शन के थ्रू ये वर्क करते हैं। तो दे एक्ट थ्रू सॉल्टिंग एक्शन, सॉल्ट एक्शन। एक्सपेक्टोरेंट का जो एक्शन है वो है सॉल्ट एक्शन। नाउ पोटेशियम आयोडाइड इज सिक्रेटेड बाय ब्रोंकियल मसल एंड कैन इरिटेट द एयरवे म्यूकोसा। तो जो पोटेशियम आयोडाइड है वो ब्रोंकियल मसल से सिक्रेट होता है और ये इरिटेट कर सकता है एयरवे म्यूकोसा को। इसके अंदर एक नोट है, बहुत ध्यान देने वाली बात है, प्रोलॉन्ग यूज कैन अफेक्ट थायराइड फंक्शन एंड प्रोड्यूस आयोडिज्म, हाइपरथायरॉयडिज्म। अगर एक्सपेक्टोरेंट का लॉन्ग टाइम के लिए अगर यूज़ हो रहा है या फिर उनको यूज़ कर रहे हैं तो ये थायराइड फंक्शन को अफेक्ट करते हैं एंड प्रोड्यूस आयोडिज्म, हाइपरथायरॉयडिज्म कॉज हो सकता है। नाउ एक्सपेक्टोरेंट के अंदर जो कैटेगरी थी, सेकंड कैटेगरी म्यूकोलाइटिक्स, मतलब ये जो है म्यूकस को लाइज करेंगे, उसको ब्रेक डाउन करेंगे। ब्रोमहेक्सिन इज डेरिवेटिव ऑफ एल्केलॉइड वेसिसिन। तो ब्रोमहेक्सिन एक तरह से अल्केलॉइड डेरिवेटिव है वेसिसिन का। ये कहाँ से ऑब्टेन हो रहा है, ऑब्टेन फ्रॉम आडातोडा वेसिका, वसाका से ऑब्टेन हो रहा है ये। इट डीपॉलीमराइजेज म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स एज वेल एज लिबरेट लाइसोसोमल एंजाइम, नेटवर्क ऑफ फाइबर्स इन स्पूटम इज ब्रोकन। तो जो म्यूकोलाइटिक्स है, जो ब्रोमहेक्सिन है, ये क्या करती है, डीपॉलीमराइजेज म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स को ये डीपॉलीमराइज कर देती है एंड लिबरेट लाइसोसोमल एंजाइम, ये एक तरह से लाइसोसोमल एंजाइम को भी लिबरेट करती है। और ये एंजाइम किस काम आता है या ये क्या वर्क करता है, नेटवर्क ऑफ फाइबर्स इन स्पूटम इज ब्रोकन। फिर जो नेटवर्क ऑफ फाइबर्स है उसको ये ब्रेक डाउन कर देता है स्पूटम के अंदर। और इसके साइड इफेक्ट्स क्या क्या है, रिनोरिया, लेक्रिमेशन, नोसिया, गैस्ट्रिक इरिटेशन एंड हाइपर सेंसिटिविटी, ये ब्रोमहेक्सिन के साइड इफेक्ट्स हैं। नाउ एंटीटसिव कैटेगरी के अपन बात करें तो इसके अंदर जो ड्रग्स आती है वो सीएनएस के अंदर डिप्रेशन इफेक्ट शो करती है।
नाउ दिस ड्रग एक्ट इन द CNS टू इंक्रीज द थ्रेशोल्ड ऑफ कफ सेंटर। जो कफ सेंटर का थ्रेशोल्ड है उसको ये इंक्रीज कर देती है, बढ़ा देती है। एंटीटसिव शुड बी यूज्ड ओनली फॉर ड्राई नॉन प्रोडक्टिव कफ। तो ये नॉन प्रोडक्टिव कफ के लिए यूज होती हैं, ये प्रोडक्टिव कफ के लिए यूज नहीं होती है। ये क्या करती है, डायरेक्टली कफ सेंटर को ही सप्रेस कर देती है। जो एंटीटसिव ड्रग्स होती है वो डायरेक्टली कफ सेंटर को ही सप्रेस करेगी, जिससे कफ का प्रोडक्शन ही नहीं होगा। और सेकंड है ओपोइड्स। इसके अंदर जो है कोडीन, इथाइल मॉर्फिन आर एन ओपियम अल्केलॉइड एंड लेस पोटेंट देन मॉर्फिन बट मोर सेलेक्टिव फॉर कफ सेंटर। तो इसके अंदर ये जो ड्रग्स होती है कोडीन, इथाइल मॉर्फिन एंड जो ड्रग्स है रिलेटेड, वो ओपियम एल्केलॉइड है और ये बहुत ही लेस पोटेंट होती है मॉर्फिन से। अगर मॉर्फिन से कंपेयर करें तो ये लेस पोटेंट होती है, बट इनकी सेलेक्टिविटी जो होती है वो कफ सेंटर के लिए सेलेक्टिव होती है ये। नाउ एंटीटसिव एक्शन इज ब्लॉक्ड बाय नेलोक्सोन। तो एंटीटसिव एक्शन जो है उनको ब्लॉक कर सकता है नेलोक्सोन, क्योंकि नेलोक्सोन एक तरह से ओपोइड एंटागोनिस्ट है। कॉन्स्टिपेशन इज द चीफ ड्रॉबैक। ओपोइड जब यूज करते हैं तो इनका ड्रॉबैक है कॉन्स्टिपेशन। अब कॉन्स्टिपेशन क्यों होता है, जब ओपोइड्स जो भी ओपोइड डेरिवेटिव ड्रग्स होगी, कोडीन, इथाइल मॉर्फिन, ये अगर अपन इंजेस्ट करते हैं या फिर इनका यूज करते हैं तो इनकी वजह से क्या होगा कि बॉडी के अंदर जो स्टूल मूवमेंट है, बाउल मूवमेंट है, वो कम हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। उससे एब्जॉर्प्शन ज़्यादा से ज़्यादा होगा और स्टूल जो है वो हार्ड हो जाएगा, तो उससे कॉन्स्टिपेशन हो सकता है। नाउ ओपोइड्स के अंदर अगर उनकी हायर डोज हो जाती है तो क्या होगा, एट हायर डोजेज रेस्पिरेटरी डिप्रेशन एंड ड्राउजीनेस कैन अकर। तो अगर हायर डोज हो जाती है ओपोइड्स की तो उससे रेस्पिरेटरी सिस्टम डिप्रेस हो जाता है या फिर ड्राउजीनेस हो सकता है। सो ओपोइड्स का यूज हम किसके अंदर नहीं कर सकते हैं, इट इज कॉन्ट्राइंडिकेटेड in asthmatics and in patient with diminished respiratory reserve should be avoided in children। तो जो अस्थमेटिक पेशेंट होते हैं उनके अंदर ओपोइड डेरिवेटिव ड्रग्स अपन यूज नहीं कर सकते हैं विथ डिमिनिस्ड रेस्पिरेटरी रिजर्व, और चिल्ड्रन के अंदर इसको अवॉइड किया जाता है। नाउ नॉन ओपोइड नोस्केपिन डिप्रेस कफ सेंटर बट हैज़ नो एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी। जो नोस्केपिन है वो एक तरह से नॉन ओपोइड ड्रग है, ये कफ सेंटर को डिप्रेस करता है बट इसके पास एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी नहीं होती है। इट कैन रिलीज हिस्टामिन एंड प्रोड्यूस ब्रोंकोकॉन्स्ट्रिक्शन इन अस्थमेटिक्स। ये जो नोस्केपिन ड्रग है ये हिस्टामिन को भी प्रोड्यूस करती है और ब्रोंकोकॉन्स्ट्रिक्शन कॉज कर सकती है अस्थमेटिक पेशेंट के अंदर। नेक्स्ट ड्रग है डेक्स्ट्रोमिथोर्फान। इट इज सिंथेटिक सेंट्रल एनडीएमए रिसेप्टर एंटागोनिस्ट। जो डेक्स्ट्रोमिथोर्फान नॉन ओपोइड ड्रग है ये एक तरह से सिंथेटिक सेंट्रल एनडीएमए रिसेप्टर एंटागोनिस्ट हैं एन मिथाइल डी एस्पार्टेट। नाउ नॉन ओपोइड के अंदर जो डेक्स्ट्रोमिथोर्फान है इसके दो तरह से आइसोमर हैं, एक है डी आइसोमर एंड एक है एल आइसोमर। डी आइसोमर हैज़ एंटीटसिव एक्शन। तो इसका जो डी आइसोमर होता है उसके पास एंटीटसिव एक्टिविटी होती है, बट एल आइसोमर हैज़ एनाल्जेसिक एक्टिविटी और इसका साइड इफेक्ट्स है डिजीनेस, नोसिया, ड्राउजीनेस। नॉन ओपोइड के अंदर एक ड्रग और है क्लोरपेडाइएनोल। इसका साइड इफेक्ट है ड्राइनेस ऑफ माउथ, वर्टिगो, इरिटेबिलिटी। नाउ नेक्स्ट है एंटी हिस्टामिनिक्स। तो एंटी हिस्टामिनिक्स का जो चैप्टर है वो 5th सेम के अंदर भी हमने स्टडी कर लिया है या फिर कर चुके हैं। एंटी हिस्टामिनिक ड्रग्स जो होती हैं वो हिस्टामिन के रिलीज को इनहिबिट करती हैं और इनका मेनली जो यूज होता है वो एलर्जिक कंडीशन के अंदर होता है। दे रिलीव इन कफ ड्यू टू देयर सिडेटिव एंड एंटीकोलिनर्जिक एक्शन। तो एंटी हिस्टामिनिक ड्रग्स जो होती हैं उन जो फर्स्ट जनरेशन वाली ड्रग्स हैं वो क्या कॉज करती हैं, सिडेशन। और इनका एक्शन क्या क्या है, किस एक्शन के थ्रू ये वर्क करती हैं, एंटी हिस्टामिनिक कफ के अंदर सिडेशन एंड एंटीकोलिनर्जिक एक्शन। दे हैव नो एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टी। इनके पास एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टी नहीं होती है। मे इवन रिड्यूस सिक्रेशन बाय एंटीकोलिनर्जिक एक्शन। तो ये एंटीकोलिनर्जिक एक्शन के थ्रू ही
सिक्रीशन को रिड्यूस करती है। आई होप वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा, तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस चैनल पे आपको हमेशा ही फार्मेसी से रिलेटेड वीडियो मिलेगी। थैंक यू, कीप वॉचिंग।